अपनी पिछली एक वीडियो में मैंने आपसे शेयर करा था कि जब आप एक्सेसिव बर्पिंग एक्सपीरियंस करते हैं, बहुत ज़्यादा डकारें आपको पूरे दिन आती हैं, तो उसकी रीज़न क्या है। आज इस वीडियो में मैं आपके रिक्वेस्ट पे शेयर करूंगी कि आप उसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहला, आप जितना हो सके कम से कम स्ट्रॉ का यूज़ करें। बहुत ज़्यादा फ्रिजी सोडा बेस्ड ड्रिंक्स अपनी डाइट में इंक्लूड ना करें। अपने खाने को, अपनी मील्स को आराम से बैठ के खाएं। बहुत जल्दी में अपना खाना ना खाएं, जिससे कि आपके स्टमक में एयर ट्रैप हो जाती है। तो कोशिश करें अपनी मील को अच्छे से बैठ के एंजॉय करें। उसी के साथ साथ आप अपने मील्स के बाद, अपने खाने के बाद अजवाइन और सौंफ का पानी भी ले सकते हैं, जो कि आपको एक्सेसिव बर्पिंग से प्रिवेंट करेगा।